आज बनाते हैं झटपट से बनने वाला एक चटपटा और हेल्दी सा स्नैक। तो थोड़ा सा ऑयल गरम करें और 2 चुटकी हल्दी इसमें डाल दें। फिर इसमें जाएगा पफ राइस यानी कि मुरमुरे और इसे लो फ्लेम पे क्रिस्प होने तक अच्छे से रोस्ट कर लें। एक फुल में ले कटा हुआ प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और उसमें डाल दें ये मुरमुरे जो हमने रोस्ट किए थे और डाल दें साथ में नमक, लाल मिर्च, काला नमक और चाट मसाला। सबको अच्छे से कर दें मिक्स। फिर इसमें जाएगा हरे धनिया की चटनी, इमली की चटनी, टमाटो सॉस और थोड़ा सा नींबू का रस। सबको अच्छे से मिक्स करें। फिर इसमें डाल दें रोस्ट की हुई मूंगफली, थोड़ी सी सेव भुजिया और अगर आपके घर में पापड़ी अवेलेबल है तो क्रश करके उसे भी थोड़ा सा डाल दें। थोड़ा सा हरा धनिया डालें, अच्छे से मिक्स करें और ये लीजिए हमारी चटपटी सी भेलपूरी बनके तैयार है। इसे क्रिस्पी क्रिस्पी सर्व करें। है ना मजेदार।